कोरोना वायरस नाल नजिठण वास्ते सरकारां वल्लों भी विरोधी धिरां वल्लों भी या फिर संस्थावां वल्लों भी हर उपरला कीता जा रहा है जिहदे नाल कोरोना वायरस दी चैन नूं लंबी होण तों रोक सकीए। इस वेले असीं अमृतसर दे कथू नंगल दे विच मौजूद हां जिथे कि जन्म स्थान बाबा बुढ़ा साहिब, जिथों कि यह मशीन जिहड़ी देख रहे जी मशीन स्वागत कर दित्ती गई आ ते खास कर भी सैनिटाइज़ किया करके अज बाबा बुढ़ा साहिब के जन्म स्थान के उत्ते भी बिक्रम सिंह पहुंचे ने नाल यह मशीन तुसी देख सकते जी जिहड़ी कि लुधियाने तो इत्थे मंगवाई गई आ ते वख-वख होर भी मशीनां जिहड़ियां ने जिहड़ियां अमृतसर दे विच भी सैनिटाइज़ करदे पए ने ते नाल दे नाल इत्थे कथू नंगल तो जिहड़ी शुरुआत की गई आ एक हफ्ता पहले की गई सी ते इह जिहड़ी शुरुआत है हुण बाबा बुढ़ा दे जन्म स्थान तो भी जिहड़ी आ अज अज बिक्रम सिंह मजीठिया इत्थे पहुंचे हन ते तुहानू दस दिए कि लगातार वह विरोधी धिरां या फिर लगातार अगां वध के कर दिए पईआं ने। जेकर असीं इह कह सकदे कि सरकारां पर असीं इह कह सकदे कि हर पार्टी जिहड़ी आ अगां इस कोरोना वायरस की चैन दे नाल नजिठण वास्ते कोरोना वायरस इस दे नाल नजिठण वास्ते किस ना किस तरीके इस चैन नूं तोड़न वास्ते हर उपराला जिहड़ा तां दस दिने कि अज इह विलखण जिहड़ी मशीन देखदे पए जे इक बहुत करीब 25 फुट जिहड़ी आ लंबाई दे विच ते इह अंदर तक भी जा सकणगी आ। जिहड़े तुसीं देखते पए जे किस तरीके दे नाल मशीन बनाई हुई है गली दे अंदर तक जाके अंदर सैनिटाइज़ करके ते फिर असीं इह कह सकदे कि ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਕੋਨੇ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਨੂੰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਕਾਲੀ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਘਰਾਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਸ਼ਨ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸ਼ਲਾਘਾਯੋਗ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 25 ਲੱਖ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਆਬਾਦੀ ਆ ਤੇ ਸਿਰਫ 80,000 ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਰਾਸ਼ਨ ਅਜੇ ਤੱਕ ਰਾਸ਼ਨ ਕਦੋਂ ਪਹੁੰਚੇਗਾ, ਸਾਡੀ ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਕਿਤਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੇਗੀ। ਇਹ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਲੋਕਡਾਊਨ ਨੂੰ, ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰ ਉਹ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋਏਗਾ? ਇਹ ਅਕਾਲੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਜਨਮ ਸਥਾਨ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ। ਮਜੀਠੇ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਮਸ਼ੀਨ ਲਗਾਈ ਗਈ ਅਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਸੋ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆਪਣਾ 10-10 ਫੁੱਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਪੰਪ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਲਗਾਏ ਹੋਏ ਆ, ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ, ਜੇਕਰ ਗਲੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੌੜੀ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਖੋਲ੍ਹ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੋ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਦਾ ਖੋਲ੍ਹਤਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਹੀ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ, ਜੇ ਸੜਕ ਛੋਟੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ, ਅਤੇ ਜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਸੜਕ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੂਰਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਕਿੰਨੇ ਫੁੱਟ ਲੰਬੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਇਹ ਮਸ਼ੀਨ ਹੈ, ਇਹ ਭਾਈ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿੰਨੇ ਫਿੱਟ ਦੀ ਕਵਰ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ? 52 ਫੁੱਟ ਸਰ। 52 ਫੁੱਟ ਦੂਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਵਰ ਕਰ ਲਏਗੀ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ? ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ। ਅਤੇ ਜੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਛੋਟੀ? ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਸਰ 5.5 ਫੁੱਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੈਗਾ, ਜਿੱਥੇ ਆਮ ਸੜਕ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪਿੰਡ ਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਗੋਰੀ ਕਹਿ ਲੈਂਦੇ ਜਾਂ ਫਿਰਨੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿੱਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਚੌੜੀ ਸੜਕ ਹੋਵੇ ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ ਮਸ਼ੀਨ ਨਿਕਲ ਗਈ ਕੋਨਾ ਕੋਨਾ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। ਸੋ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਜੇ ਕਿ ਇਹ ਮਸ਼ੀਨ 52 ਫੁੱਟ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, 52 ਫੁੱਟ ਚੌੜਾਈ ਇਹਦੀ। ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇਸ ਮਸ਼ੀਨ ਦੀ ਤਾਂ ਇਹ ਦੋ ਸੜਕਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਵੀ ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਨ ਹਾਈਵੇ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਪੂਰਾ ਦਾ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਨੂੰ ਹਰ ਕੋਨੇ ਨੂੰ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਵਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਜਿਠੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੇ? ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਨੇ ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਹਰ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਸੈਨੇਟਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ? ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਦੀ ਜਨਮ ਸਥਾਨ ਕੱਥੂ ਨੰਗਲ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋ ਕੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅਪਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਹੈ।
कि मेरे हल्के च साडी ये कोशिश रही है कि सरकार जिथे आपकी कारगुजारी च फेल हो गई है साडी ये कोशिश रही है कि असी वो जिम्मेवारी बेखूबी अपने इलाके निवासी प्रति निभाई। इसलिए माझे च ये तुसी मशीन वेख रहे हो ये पहली मशीन है जिहड़ी हुण आई है जैपनीज मशीन है। मैं बड़ा धन्नवादी हाँ यूनाइटेड प्रेस क्लब वालों का जिन्हां सज्जना ने यह मशीन सानू भेजी है। सो असी अज तो कुछ दिन पहला भी आ मशीन लैके आए सी खोर वो सैनिटाइजेशन का काम शुरू किया ते अज इस मशीन नाल बाबा बुढ़ा जी साहब जी दे चरण परस के अज सैनिटाइजेशन का काम इत्थे चविंडा देवी कथू नंगल साहब शुरू किया। राशन की गल करिए लोग इस वे रो रहे ने मर रहे ने राशन की वजह करके पर कैप्टन साहब कहिंदे पे ने कि शराब शुरू होनी चाहिए पंजाब दे विच उहदी रेवन्यू दी पिया। देखो बड़ी दुख की गल है कि राशन का तो एडा हालात खतरनाक ने कि सरकार राशन दे ही नहीं रही और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 3 महीने का राशन जिच कोई 1,40,00,000 जिया वास्ते 5 किलो कणक मतलब कल्ले बंदे जे 4 जी ने तो 20 किलो कणक प्रति महीना ते किलो दाल भेजण दा काम कीता मगर अगे वो राशन नहीं पहुँचाया जा रहा। इस गल दा दुख है अफसोस है जी और मैं चाहूँगा कि सरकार अपनी जिम्मेवारी बेखूबी निभावे लोड़वंदा प्रति अपना राशन जरूर पहुँचावे। किसानों दी मुश्किलां बहुत वधदियां पईआं क्योंकि किसान पहलां तो करोना की वजह करके मरण डे तो हुण कदी बरसात हो रही है सरकारां उहदे वास्ते कुछ खास नहीं सोचदियां पईआं किसानों दी मुश्किलां। देखो किसान तो जी बहुत अगे आर्थिक हालात उन्हां दी पतली सन मैं तो किसान की नहीं मैं पहला गल करूँ खेत मजदूर की लेबरर की ना तो हर बंदे दे रुजगार मरिया। देखो एक दिहाड़ीदार बंदा उहने तो जो कमाउणा उहदे नाल आपदी कमाई करके आपदे परिवार की परवरिश करनी है। अफसोस की गल यह है कि ना तो उन्होंने अकाउंटा तक अज तक सरकार ने कोई माली सहायता भेजी है और किसान जड़े ने चाहे वह कणक की खेती करता है चाहे सब्जियां की करता है चाहे फ्रूटा की करता है ज फुलां की करता है जां दुध का उत्पादक है वह हरेक का ही नुकसान होया तो सरकार ने उसकी मदद वास्ते कोई उपराला या जिम्मेवारी नहीं निभाई। कि किसान जड़े कश्मीर दे विच लोग फसे हुए ने कि उन्हां वास्ते कोई आवाज़ चुकी जाएगी क्योंकि वो त्राहु त्राहु करते पे उत्थे कि सानू किसे तरीके अपने इत्थे लिया जाए पर हजे तक उन्हां दी मुश्किलां जिहड़ियां उसे तरीके नाल बरकरार। देखो सरकार नूं तुरंत दखल दिंदिया होया जिहड़े जिहड़े जिथे फसे है जिवें हजूर साहब तो हुण संगतां आउणियां शुरू कीतियां होईयां ने इसे तरह जम्मू कश्मीर ते जिहड़े 400-500 अपने पंजाबी सिख फसे आ उन्हां नूं लिआउण दा काम या होर जिहड़े सूबियां च फसे सरकार नूं तुरंत सूबे दी सरकार नूं इस गल ध्यान दिंदे आ उन्हां नूं लिआउण दा काम शुरू करना चाहिए। ज़्यादातर सुनन नूं आया जिथे भी असीं जाने आ उत्थे लोग ने जिथे सियासत कहिंदे पे कि सियासत हुंदी भी आ जे सैनिटाइज़ दी मशीन आउंदी आ इक गली छड्ड दित्ती जांदी आ क्योंकि उह अकालियां दी आ इस तरह दी गल्लां ज़्यादातर सुनन नूं मिलदी। देखो सरकार वालों पक्षपाती रुपया तो हर जिले की कहानी बन गई जी हर शहर की कहानी बन गई है राशन तो लैके हर पक्ष से मगर लोग अपने वालों ही सही तरीके नाल काम कराने की कोशिश कर रहे सरकार वालों तो पक्षपाती रवैया हर गलत ही अपनाया गया। सिद्धू साहब कहते हैं कि मार्क्स की मैनूं जरूरत नहीं क्योंकि मैनूं कुछ नहीं हो चलो उन्होंने बारे क्यों क्यों रब उन्होंने समत बख्शे जी। सो बहुत बहुत धन्यवाद विक्रम सिंह मजीठिया साढ़े नाल मौजूद सन जिन्होंने सारिया गलों के उत्ते अपना प्रतिक्रिया दिता है उन्होंने वालों खास तौर के उत्ते कहा गया कि सरकारां नूं चाहिए कि अपनी जिम्मेवारी समझन सरकारां नूं चाहिए कि अपनी जिम्मेवारी समझदे होया जिहड़े पंजाब के वसनीक ने उन्हां वास्ते कुछ ना कुछ खास किया जाए क्योंकि कल असी करोना वायरस की गल नहीं करते असी करते हैं गल कि राशन लैके भी लोग जिहड़े ने काफ़ी परेशान ने हर घर के कितना ना कि इंतजार है कि सरकारां साढ़े तक राशन पहुँचाणगियां पर राशन अजे तक किसी के घर असी कह सकते कि बहुत चंद लोग होंगे जिन्हों के घर राशन सरकार वालों पहुँचाया गया अजे तक लोग इंतजार ही करते पे ने। जे सैनिटाइज़ की गल की जाए तो जेकर किसी इलाके के सैनिटाइज़ की मशीन पहुँचती है तो उत्थे भी पक्षपात किया जाता कितने ना कि कुछ गलियां छड़ दी जाए खास करके इस तरह दल सामने आदि ने पर हूँ चाहिए कि सरकार अगह वध के लोगों वास्ते कुछ खास करे क्योंकि जी भुख है वह सियासत नहीं वेखती और राजनीति पार्टी नहीं वेखती। कैमरामैन दीपक बजाज सुखचैन सिंह अमृतसर।